क्या नाम है आपका? महारानी। महारानी जी, क्या दिक्कत थी आपको, क्या परेशानी थी पहले? सांस अच्छा, और क्या दिक्कत थी? और सिर में दर्द। सिर में दर्द रहता था जी। हाँ। और क्या दिक्कत थी आपको? और हाथ पान में फूट अच्छा, और खांसी। खांसी रहती थी। हाँ। अच्छा, अभी हमारे पास क्लिनिक पर आप आई हैं तो आपको कितना आराम मिला है हमारे बहुत पास? आराम मिला है। अच्छा, क्या क्या आराम मिला है आपको? सबको आराम मिला है। खांसी में आराम है और सांस में आराम है जी जी। और बड़े फूट में आराम है। दर्द में भी आराम? हाँ, दर्द नहीं आवा। जी, धन्यवाद।